इधर इस बार ग्रीन वाली बिल्डर्स और डेवलपर ने आपके लिए 4 BHK का फ्लैट रेडी किया है। टूर करना है तो जाओ टूर करके आओ, बाद में बताती हूँ मैं आपकी स्पेसिफिकेशन। ये प्यारा सा फ्लैट आपको मिलने वाला है किरण गार्डन जैसी प्राइम लोकेशन पे, नवादा से कनेक्टेड रहने वाली है। 95% इसमें आप होम लोन अवेल करवा सकते हो। अगर आपको भी इस प्यारे से फ्लैट की विजिट अपॉइंटमेंट बुक करनी है तो जल्दी से दिए गए नंबर पर करिए हमें व्हाट्सएप या फिर करिए हमें कॉल। हम आपको करवाएंगे इस पूरे फ्लैट का टूर।